भाई, हाँ, खाने में मेरी मदद करो। क्या खाना है? खाना बनाने में मदद करो। जाओ पेन लाओ। लेकिन मैंने तो हाँ बोला ही नहीं। हाँ तो मैं भी रिक्वेस्ट नहीं कर रही, ऑर्डर दे रही हूँ। क्या लाना है? पेन। ये ले। 1 hour later. बन गया खाना? हाँ, प्लेट में रखा है, ले लो। ये क्या है? तुम्हारे पेन से बना हुआ खाना।